दोस्तों यहाँ पे सामने खड़ी है नागपुर जंक्शन से बिलासपुर की ओर चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस, जिसका कल इनॉग्रल रन होना है मोदी जी द्वारा। और ट्रेन अभी प्लेटफॉर्म नंबर 7 पर खड़ी है। कल ये जाएगी प्लेटफॉर्म नंबर 1 से मोदी जी के इनॉग्रेशन के बाद। तो ये है सामने हमारी नई नवेली वंदे भारत एक्सप्रेस, जो कि वाया गोंदिया, दुर्ग, रायपुर जंक्शन चलेगी कल ये। इंटीरियर वगैरह काफ़ी सही है, कमाल के हैं। कुछ नई चीज़ें हमें देखने को मिलेगी। मिलते हैं इसकी जर्नी में जल्दी। चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लो ताकि इसकी जर्नी एंजॉय कर सको।